हाय एवरीवन, आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो कल के ही टॉपिक का कंटिन्यूशन होने वाला है। हमने कल कार्डियक साइकिल और हार्ट साउंड्स के बारे में डिस्कस किया था। आज हम स्प्लिटिंग ऑफ हार्ट साउंड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो कल ही जैसे मैंने मेंशन किया था वीडियो में कि एओर्टिक वॉल जो होता है वो पल्मोनिक वॉल से 30 मिलीसेकेंड्स पहले क्लोज हो जाता है। मतलब दोनों के बीच में 30 मिलीसेकेंड्स का गैप होता है, जिसमें एओर्टिक वॉल्व इज़ द वन टू गेट क्लोज्ड फर्स्ट, बिकॉज लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर ज़्यादा होता है कंपेयर टू द राइट वेंट्रिकल, जिसकी वजह से द लेफ्ट वेंट्रिकल गेट्स एम्प्टी फर्स्ट कंपेयर टू द राइट वेंट्रिकल, जिसकी वजह से एओर्टा पहले बंद हो जाता है कंपेयर टू द पल्मोनिक वाल्व। ठीक है, तो इसी को कहते हैं स्प्लिटिंग ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड। स्प्लिटिंग का मतलब सेकेंड हार्ट साउंड जो है वो हमें कभी भी एज अ सिंगल साउंड नहीं सुनाई देती। ऑब्वियसली हम उतना अच्छे से नहीं सुन पाएंगे उसे ऑन ऑस्कल्टेशन, बट इफ़ वी गो इन टू द टेक्निकलिटीज़, हम जब एकदम अच्छे से उसको ऑस्कल्टेट करके सुनना चाहेंगे तो हमें एस्ट्रो जो है वो दो इसमें मिलेगा। एक पहले हमें एओर्टिक वॉल्व का क्लोजर की वजह से मिलेगा और फिर पल्मोनिक वॉल्व के क्लोजर से मिलेगा। तो ये नॉर्मली फिजियोलॉजिकली ही स्प्लिटिंग हो रहा है सेकेंड हार्ट साउंड का। ठीक है, और इसमें एक चीज़ हमें बहुत ध्यान रखनी है, वो ये है कि अकॉर्डिंग टू द इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन, मतलब रेस्पिरेशन के हिसाब से जो पल्मोनिक वॉल्व का क्लोजर है ना, इट गेट्स चेंज्ड। ठीक है, तो पल्मोनिक वॉल्व का क्लोजर जो है वो बदलते रहता है विद द इंस्पिरेशन एंड द एक्सपिरेशन। इट्स बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट इंस्पिरेशन के टाइम पे जो हमारा नेगेटिव प्रेशर है चेस्ट का वो बढ़ जाएगा। वी आर इंस्पायरिंग राइट, तो चेस्ट का प्रेशर, नेगेटिव प्रेशर बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से ब्लड विल गश इनटू द राइट एट्रियम एंड देन द राइट वेंट्रिकल वेरी वेरी क्विकली। ठीक है, तो जिसकी वजह से राइट वेंट्रिकल में कार्डियक आउटपुट जो है बढ़ जाएगा इन द टाइम, एट द टाइम ऑफ इंस्पिरेशन। एंड एक्सपीरेशन के टाइम पे क्या होगा, बिकॉज नॉर्मली मतलब नॉर्मल रहेगा वॉल्यूम जो है राइट वेंट्रिकल में कंपेयर टू द इंस्पिरेशन। तो इसकी वजह से क्या होगा, इंस्पिरेशन के टाइम पे सिंस द ब्लड इज़ कमिंग मोर, तो ज़्यादा ब्लड आ रहा है, इसलिए पल्मोनिक वॉल ज़्यादा देर बाद क्लोज होगा। क्यों? क्योंकि ज़्यादा ब्लड आ रहा है तो उसको टाइम भी ज़्यादा लगेगा टू गो थ्रू द पल्मोनिक वॉल्व इनटू द पल्मोनरी आर्टरी, तो जिसकी वजह से पल्मोनिक वॉल के क्लोजर को और टाइम लगेगा। ठीक है, तो पहले एओर्टिक वॉल से तो पल्मोनिक वॉल बाद ही में क्लोज हो रहा था 30 मिलीसेकेंड्स, बट इस केस में क्या होगा, और देर बाद क्लोज होगा। ठीक है, तो ये 30 मिलीसेकेंड से भी ज़्यादा होगा ड्यूरिंग इंस्पिरेशन, बट एक्सपिरेशन के टाइम पे क्या होगा, क्योंकि वॉल्यूम विल बी नॉर्मल, जितना उधर है उतना इधर है, ऐसा। तो उस केस में क्या होगा कि एओर्टिक वॉल्व के 30 मिलीसेकेंड्स के बाद ही वो बंद होगा पल्मोनिक वॉल्व। ठीक है, तो इंस्पिरेशन के टाइम पे बढ़ जाएगा जो सेकेंड हार्ट साउंड का स्प्लिट है, इतना हमें ध्यान में रखना है क्योंकि आगे गाना है। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं नैरो स्प्लिट हार्ट साउंड एंड वाइड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड। तो नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड का मतलब क्या होता है ना, बेसिकली कि हम आगे डिस्कस करेंगे कि किन किन पैथोलॉजीज़ में हमें नैरो मिलेगा और किन किन पैथोलॉजी में हमें वाइड मिलेगा। पर नैरो का मतलब बेसिकली ये होता है कि एओर्टिक और पल्मोनिक वॉल के क्लोजर के बीच में जो गैप है ना 30 मिलीसेकेंड्स का, वो कम हो जाता है नैरो वाले में। तो मतलब स्प्लिटिंग नैरो हो गई, मतलब कम हो गई। तो ये उन केसेस में होगा डेफिनेटली जिन केस में एओर्टिक वॉल जो है पल्मोनिक वॉल्व, एओर्टिक वॉल जो है वो देर से क्लोज हो रही है। मतलब वो पहले पल्मोनिक वॉल के 30 मिलीसेकेंड्स पहले क्लोज हो जा रही थी, बट इस केस में अब क्या हो रहा है कि वो एओर्टिक वॉल जो है और लेट क्लोज हो रही है। ठीक है, तो उसका और पल्मोनिक वॉल के बीच में जो गैप था 30 मिलीसेकेंड्स का, उससे कम हो गया। तो इसमें क्या होगा, लेस देन 30 मिलीसेकेंड्स का गैप होगा। और एक होता है वाइड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड। वाइड स्प्लिट का मतलब क्या, एओर्टिक और पल्मोनिक वॉल के बीच का गैप और बढ़ गया। तो ये किन केसेस में होगा, तो एक तो उन केसेस में हो सकता है जिस केस में एओर्टिक वॉल जो है वो पहले क्लोज हो गई कंपेयर टू मतलब एओर्टिक वॉल पहले से भी पहले क्लोज हो गई। ठीक है, तो उस केस में एक तो वाइड हो सकता है, और या तो पल्मोनिक वॉल और लेट क्लोज हो रही है। ठीक है, तो उसकी वजह से वाइड हो सकता है। ठीक है, जैसे हमने इंस्पिरेशन के टाइम पे देखा कि फिजियोलॉजिकली ही वाइड हो जा रहा है क्योंकि पल्मोनिक वॉल लेट क्लोज हो रही है बिकॉज ऑफ मोर वॉल्यूम। ठीक है, तो अब हम पैथोलॉजीज़ की बात करते हैं कि किन में हमें क्या क्या स्प्लिटिंग देखने मिलेगी हार्ट साउंड की, नैरो किस में देखने मिलेगी और वाइड किस में देखने मिलेगी। ठीक है, तो पहले हम बात करते हैं नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड से। ठीक है, तो नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड जैसे कि हमने डिस्कस किया, क्यों होगा, क्योंकि एओर्टिक वॉल का क्लोजर जो है डीले हो गया। ठीक है, तो हम पहला एग्जाम्पल लेते हैं एओर्टिक स्टेनोसिस का। ठीक है, तो एओर्टिक स्टेनोसिस बेसिकली होता क्या है, तो नैरोइंग ऑफ द एओर्टिक वॉल्व। ठीक है, जो आउटलेट है जिसके थ्रू ब्लड जा रहा है फ्रॉम द लेफ्ट वेंट्रिकल इनटू द एओर्टा, वो छोटा होता जा रहा है, नैरो होता जाता है। ठीक है, तो नॉर्मल जो एरिया है ना एओर्टिक वॉल्व का, वो होता है 2.5 से 4 सेंटीमीटर स्क्वायर्स का। ठीक है, कि इतना होना चाहिए, पर एओर्टिक स्टेनोसिस में क्या होगा, इट विल बिकम लेस देन 2.5 सेंटीमीटर स्क्वायर, एंड इफ देर इज सिवियर एओर्टिक स्टेनोसिस तो वो लेस देन 1 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो इस
केस में क्या होगा, जस्ट इमेजिन करो तुम्हारा लेफ्ट एट्रियम पंप कर रहा है ब्लड इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल और तुम्हारा लेफ्ट वेंट्रिकल पंप कर रहा है ब्लड इनटू द एओर्टा। बट इस केस में क्या होगा, बिकॉज ऑफ द ऑब्स्ट्रक्शन, एक तरह से ऑब्स्ट्रक्शन ही हो गया ना, क्योंकि छोटा हो गया, ठीक है। तो उसी होल में से, गैप में से वॉल्व के थ्रू मतलब निकलने में अब जो है लेफ्ट वेंट्रिकल को ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा और आउटपुट भी कम जाएगा ना। अभी नॉर्मली वो पंप करके जितना ब्लड निकाल पा रहा था उतना नहीं निकाल पाएगा, क्योंकि उसको टाइम लगेगा उतना ही ब्लड अब निकालने में, क्योंकि नैरो हो चुका है अब। तो नैरो गैप के थ्रू ब्लड निकलने में टाइम ज़्यादा लगेगा, इसलिए एओर्टिक वॉल्व को क्या होगा, टाइम लगेगा क्लोज होने में। क्यों? क्योंकि ब्लड को टाइम लग रहा है ज़्यादा बाहर निकलने में हार्ट से, ठीक है। तो हार्ट से बाहर निकलने में टाइम ज़्यादा लग रहा है, इसीलिए जो है एओर्टिक वॉल्व लेट क्लोज होगा। तो एओर्टिक वॉल्व लेट क्लोज होगा तो जो एओर्टिक वॉल्व के और पल्मोनिक वॉल्व के क्लोजर के बीच का गैप है वो छोटा हो जाएगा, क्योंकि एओर्टिक वॉल्व अब लेट क्लोज हो रहा है, ठीक है। तो 30 मिली सेकेंड से कम का हो जाएगा, तो जिसकी वजह से हमें नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड होना देगा, ठीक है। अब एओर्टिक स्टेनोसिस जो है ना, उसके बारे में हम आगे अच्छे से डिस्कस करेंगे डिटेल में, जब हम मर्मर्स के बारे में और स्पेशली हम वाल्वुलर हार्ट डिजीज़ के बारे में बात करेंगे ना, तो हम डिस्कस करेंगे इसे अच्छे से। पर अगर मैं ऊपर बहुत फटाफट में बोलते जाती हूँ कि क्या क्या पॉइंट्स उसमें कब कब दिखेंगे। तो एओर्टिक स्टेनोसिस हो कब सकता है, तो अगर ट्राइकस्पिड की जगह अगर बाइकस्पिड एओर्टिक वॉल्व हो तो हमें एओर्टिक स्टेनोसिस देखने मिलता है। उसके साथ अगर रूमेटिक हार्ट डिजीज़ हो चाइल्ड में तो उसमें हमें एज अ कॉम्प्लिकेशन एओर्टिक स्टेनोसिस देखने मिल सकता है। और इन ओल्ड एज जब सिनाइल कैल्सिफिकेशन हो जाए वॉल्व्स का, तब हमें एओर्टिक स्टेनोसिस में देखने मिल सकता है, ठीक है। उसके अलावा हमें क्या याद रखना है इसमें, कि इसका ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस जो होगा वो यही होगा कि हमें एओर्टिक रिप्लेसमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो एओर्टिक वॉल्व की हमें रिप्लेसमेंट करनी पड़ेगी। अब क्या होगा कि हमें इसमें एक्चुअली स्प्लिटिंग का एक और चीज़ होगा। एक तो इसमें नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड हमें सुनाई दे रहा है, क्योंकि एओर्टिक वॉल्व जो है वो क्लोज लेट हो रहा है। पर एक ऐसा भी पॉइंट आ सकता है कि वो इतना सीवियर हो जाए एओर्टिक स्टेनोसिस कि वो जब पल्मोनिक वॉल्व क्लोज हो रहा है तभी एओर्टिक वॉल्व क्लोज हो रहा है, मतलब वो 30 मिली सेकेंड का गैप भी उसने ओवरकम कर लिया और अब वो दोनों एक ही टाइम पे क्लोज हो रहे हैं, ठीक है। तो इसको कहेंगे सिंगल S2, मतलब हमें सिंगल S2 सुनाई देगा। और एक ऐसा भी पॉइंट आ सकता है जब जो एओर्टिक वॉल्व है वो पल्मोनिक वॉल्व के बाद भी क्लोज हो, मतलब इस केस में तो क्या हो गया, रिवर्स स्प्लिटिंग ऑफ S2 हो गया, मतलब अब एओर्टिक वॉल्व पल्मोनिक वॉल्व के भी बाद में क्लोज हो रही है, ठीक है। तो इसको पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग या रिवर्स स्प्लिटिंग कहते हैं S2 का, ठीक है। तो ये उन केसेस में होगा जिन केस में बहुत सीवियर एओर्टिक स्टेनोसिस है, मतलब 1 सेंटीमीटर स्क्वायर के भी नीचे चला जाए एओर्टिक वॉल्व का वॉल्यूम एरिया जो है। और ये उन केसेस में होगा जिसमें वाल्वुलर रिप्लेसमेंट जल्दी नहीं कराएगा पेशेंट, ठीक है। तो उन केसेस में क्या होगा, और बढ़ते जाएगा और उसकी वजह से और स्प्लिटिंग होती जाएगी, ठीक है। हम इसके बारे में आगे और पढ़ेंगे कि इसकी वजह से उसको क्या क्या सिम्टम्स आएंगे। एक तो तुम लॉजिकली समझ सकते हो कि आउटपुट कम हो जाएगा, एओर्टिक वॉल छोटा हो जाएगा, इसलिए तो ब्लड बॉडी में जल्दी नहीं पहुंचेगा, जल्दी ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा, इसलिए उसको सिनकोप भी होगा। उसके साथ साथ उसको एंजाइना भी रहेगा, क्योंकि उसका डिमांड जो है हार्ट का वो बढ़ जाएगा, लेकिन सप्लाई कम हो जाएगी, बिकॉज एओर्टिक वॉल से जो है ब्लड इतना ईजिली जा नहीं पाएगा। उसके साथ साथ उसको डिसेप्निया भी होगा एक्सर्शन पे, क्योंकि क्या हो रहा है, लेफ्ट एट द एंड ऑफ द डे एंडास्टोलिक वॉल्यूम लेफ्ट वेंट्रिकल का बढ़ रहा है, क्योंकि वो कम जा रहा है ना एओर्टा के थ्रू, तो लेफ्ट वेंट्रिकल का बढ़ जा रहा है एंडास्टोलिक वॉल्यूम। तो लेफ्ट वेंट्रिकल से लेफ्ट एट्रिया में पहुंच गया, लेफ्ट एट्रिया से वो लंग्स में पहुंच गया, तो बेसिकली ब्लड लंग्स में भी पहुंच रहा है, इसकी वजह से उसको डिसेप्निया हो रहा है एक्सर्शन पे, ठीक है। तो इस पेशेंट में हम ट्रेडमिल टेस्ट कॉन्ट्राइंडिकेट करते हैं और उसको एक्सरसाइज भी हम मना करते हैं, बिल्कुल एक्सरसाइज वगैरह मत करना वरना हार्ट पे तुम्हारे लोड हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा हमें मर्मर में इसमें इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर मिलता है क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो फॉर्मेट में, पर हम इसके बारे में अच्छे से बाद में डिस्कस करेंगे। और हमें दिखने में फाइंडिंग्स में क्या मिलता है, तो ट्रांसथोरासिक इकोकार्डियोग्राफी इज़ द TOC, यानी कि इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस IOC। और उसमें हमें वॉल्व का जो है एरिया पता चल जाएगा, जिसकी वजह से हम सीवियरिटी जान पाएंगे। उसके साथ साथ हम इजेक्शन वेलोसिटी के थ्रू भी जान पाएंगे। इजेक्शन वेलोसिटी इस केस में बढ़ जाएगा, क्योंकि अब छोटे एरिया से उतने ही अमाउंट का फ्लूइड जा रहा है, ठीक है, छोटे एरिया से जा रहा है, इसलिए वेलोसिटी बढ़ जाएगा। तो 4 मीटर पर स्क्वायर से पर सेकेंड से ज़्यादा की इजेक्शन वेलोसिटी हो जाएगी। और ग्रेडियंट जो होगा ना, ग्रेडियंट मतलब प्रेशर ग्रेडियंट बिटवीन द लेफ्ट वेंट्रिकल एंड द एओर्टा, वो इस केस में बढ़ जाएगा, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल ज़्यादा फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है फॉर द नैरो स्पेस, तो उसकी वजह से इसमें 40 मिलीमीटर पर ऑफ Hg से भी ज़्यादा का इजेक्शन ग्रेडियंट रहेगा, ठीक है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं सेकेंड पैथोलॉजी, जिसमें हमें फिर से जो है
नैरो स्प्लिटिंग हार्ट साउंड मिलेगा सेकेंड हार्ट साउंड का, तो उसको कहते हैं पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसस। तो पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसस बेसिकली हमें प्रीटर्म चाइल्ड में देखने मिल सकता है, जिसमें हाइपॉक्सिया की वजह से प्रोस्टाग्लैंडिन E2 सिक्रेट हो रहा है, जिसकी वजह से डक्टस आर्टीरियोसस पेटेंट ही रहेगी। और दूसरा, हमें अगर कंजेनाइटल रूबेला सिंड्रोम के साथ बेबी बॉर्न हो रहा है तो उस केस में हमें पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसस मिलेगा इन टर्म चाइल्ड। ठीक है, तो पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसस की वजह से होगा क्या? तो पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसस बेसिकली कनेक्शन है बिटवीन द इनिशिएशन ऑफ बाइफर्केशन ऑफ पल्मोनरी आर्टरी एंड द डिसेंडिंग एओर्टा। तो एओर्टा के बीच में और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में कनेक्शन होगा बेसिकली, जिसके थ्रू ब्लड फ्लो करेगा। ठीक है, तो एज सुन एज इसमें क्या होगा कि एओर्टा के थ्रू एओर्टा से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में जाता है, बिकॉज एओर्टा इज़ अ हाई प्रेशर आर्टरी कंपेयर टू द पल्मोनरी आर्टरी। तो एओर्टा से ब्लड उधर फ्लो करता है। ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, एओर्टा से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी से ब्लड जो है लेफ्ट एट्रियम में जाएगा, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा। ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, अगर पेटेंसी मेंटेन रहेगी तो ब्लड ज़्यादा अमाउंट जो है एओर्टा से बॉडी में जाने से ज़्यादा पल्मोनरी आर्टरी में आधा ब्लड चला जाएगा, जिसकी वजह से लेफ्ट एट्रिया भरेगा, लेफ्ट वेंट्रिकल भरेगा, तो फिर से लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेशर ज़्यादा आ गया, तो जिसकी वजह से क्या होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में ज़्यादा ब्लड अब जाने का वाला है, ज़्यादा ब्लड एग्जिट चाहिए उसको, ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ ब्लड एग्जिट हो रहा है। ठीक है, तो टाइम ज़्यादा लगेगा, तो इसलिए फिर एओर्टिक वॉल्व जो है लेट क्लोज होगा। तो इस केस में भी क्या होगा, डिलेड क्लोजर ऑफ एओर्टिक वॉल्व होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, फिर से A2 जो है P2 के बाद सुनाई देगा, मतलब एओर्टिक P2 के बाद नहीं, सॉरी, A2 जो है हमें P2 के क्लोज सुनाई देगा, मतलब 30 मिली सेकेंड से भी कम का हो गया है इसमें भी टाइम गैप अब, तो P2 जो है उसके क्लोज हमें A2 सुनाई देगा। तो एओर्टिक वॉल्व अब डिलेड क्लोजर होगा, क्यों? क्योंकि वेंट्रिकुलर वॉल्यूम बढ़ गया लेफ्ट साइड का बिकॉज ऑफ दी कनेक्शन बिटवीन द टू। तो इस केस में क्या कर सकते हैं, एक तो हम इंडोमेथासिन देके या आइबुप्रोफेन देके जो है तभी के लिए टेम्पररी हम इसे क्लोजर इंड्यूस करा सकते हैं, और दूसरा, अगर बच्चा जो है टर्म चाइल्ड है और उसकी एज नॉर्मल हो गई है, मतलब जैसे 1 ईयर का हो गया है और उसको पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस है, तो हम सर्जिकली लाइगेट कर देंगे पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस को। ठीक है, तो इस केस में जो है ना, हमें सिर्फ क्या याद रखना है कि A2 फिर से नैरो स्प्लिट हो गया इस केस में भी सेकेंड हार्ट साउंड का, और दूसरा हमें इसमें ये याद रखना है कि सर्जिकली या इंडोमेथासिन देके हम ये कर सकते हैं। और मरमर इसमें कैसा सुनाई देगा, तो इसमें कंटिन्यूस मरमर सुनाई देगा, जैसे मशीनिंग मरमर भी कहते हैं, पर ये सब भी हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अब नैरो स्प्लिट हार्ट साउंड्स के एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो एक तो जैसे हमने पढ़ा एओर्टिक स्टेनोसिस। ठीक है, फिर एक दूसरा आता है हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी, HOCM। अब हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी में क्या हो रहा है ना, बेसिकली सब वाल्वुलर स्टेनोसिस हो रहा है, सब एओर्टिक स्टेनोसिस बेसिकली। तो क्या हो रहा है कि वाल्व के पहले ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है बिकॉज ऑफ दी हाइपरट्रोफी ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल, जिसकी वजह से देयर इज़ नैरोइंग ऑफ द एओर्टिक वॉल्व बिफोर the aortic wall begins, जिसकी वजह से there is obstruction, जिसकी वजह से there is a decrease in the blood flow rate from the left ventricle to the aorta, जिसकी वजह से फिर से aortic wall जो है वो लेट क्लोज होगा, जिसकी वजह से फिर से नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगा। ठीक है, और थर्ड एंड द लास्ट कॉज इज लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर। तो एनीथिंग विच इज कॉजिंग अ लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर बेसिकली विल लीड टू नैरो स्प्लिटिंग ऑफ सेकेंड हार्ट साउंड, बिकॉज वेंट्रिकल में जो ब्लड है वो बहुत ज़्यादा अक्यूमुलेट हो जाएगा, जिसके थ्रू वजह से इट विल टेक टाइम। ठीक है, तो इसमें एग्जाम्पल्स कौन से आते हैं, तो एक तो हमने अभी पढ़ा पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस। पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस की वजह से लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर होगा एट द एंड। उसके अलावा में अगर एंटीरियर वॉल MI हो पर्सन को तो भी उसको होगा, सीवियर अनीमिया हो पर्सन को तो भी होगा, और कॉक्सैकी 19 मायोकार्डाइटिस हो तो भी पेशेंट को जो है लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर होगा। ठीक है, तो इन सब केसेस की वजह से उसको लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर होगा। तो ऑल दीज आर द कॉजेज ऑफ नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड। ठीक है, अब बात करते हैं वाइड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड की। तो वाइड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड में क्या होगा बेसिकली, तो वाइड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड में या तो एओर्टिक वॉल्व पहले ही बंद हो जा रहा है उसके नॉर्मल टाइम से, इसलिए उनके बीच का गैप बढ़ जा रहा है पल्मोनिक और एओर्टिक वॉल्व का 30 मिली सेकेंड से, या तो फिर पल्मोनिक वॉल्व और देर बाद क्लोज हो रहा है, जिसकी वजह से अब उनका गैप बढ़ेगा। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल इसका है एओर्टिक रिगर्जिटेशन, सॉरी मिट्रल रिगर्जिटेशन। ठीक है, तो मिट्रल रिगर्जिटेशन में क्या होगा ना कि ब्लड वापस चला जाएगा पीछे की साइड। ठीक है, मिट्रल ये अपने
लेफ्ट वेंट्रिकल से लेफ्ट एट्रियम में ब्लड चला जाएगा, ठीक है। इवन इन एओर्टिक रिगर्जिटेशन वी कैन सी दैट कि ब्लड जो है पहले ही वापस आ जाएगा, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, बिकॉज कम अमाउंट ऑफ ब्लड जा रहा है बाहर, उसकी वजह से पहले ही वो बंद हो जाएगा, तो इसकी वजह से एओर्टिक वॉल पहले ही बंद हो जाएगा, जिसकी वजह से उसका सेकेंड हार्ट साउंड हमें जो है उसमें स्प्लिटिंग जो होगी वाइड हो जाएगी, ठीक है। बिकॉज यू कैन इमेजिन रिगर्जिटेट हो रहा है ब्लड, तो रिगर्जिटेट हो रहा है तो उसकी वजह से ब्लड जो है एग्जिट कम कर रहा है, कम ब्लड एग्जिट कर रहा है, बिकॉज आधा ब्लड तो वापस आ जा रहा है, जैसे मिट्रल रिगर्जिटेशन में हो रहा है कि आधा ब्लड तो वापस राइट एट्रियम में आ जा रहा है, ठीक है। तो इस केस में क्या हो रहा है, लेफ्ट एट्रियम सॉरी, तो लेफ्ट वेंट्रिकल में कम ब्लड रह रहा है, तो कम ब्लड रह रहा है तो कम ब्लड एग्जिट कर रहा है, तो कम ब्लड एग्जिट कर रहा है तो एओर्टिक वॉल पहले बंद हो जाएगा, तो एओर्टिक वॉल पल्मोनिक वॉल के पहले बंद हो रहा है, ठीक है। तो इस केस में भी क्या होगा कि हमें जो हार्ट साउंड है उसमें स्प्लिटिंग वाइड हो जाएगी, क्योंकि एओर्टिक वॉल पल्मोनिक वॉल के पहले बंद हो रहा है, पल्मोनिक वॉल अपने टाइम पे ही हो रहा है, तो इसमें 30 मिली सेकेंड से हमें ज़्यादा देखने मिलेगा, ठीक है। अब इसके अलावा आता है वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। तो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट जो होता है ना बेसिकली, तो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट मतलब क्या कि वेंट्रिकल जो है, दोनों वेंट्रिकल के बीच में जो सेप्टा है, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, उसमें कोई डिफेक्ट है, ठीक है, जिसकी वजह से सेप्टम जो है इसमें गैप हो जाता है, ठीक है। तो मतलब दोनों वेंट्रिकल के बीच में जो सेप्टा है उसमें गैप हो जाता है, जिसकी वजह से इस वेंट्रिकल से उस वेंट्रिकल ब्लड जा सकता है और उस वेंट्रिकल से इस वेंट्रिकल ब्लड आ सकता है, ठीक है। तो अब इस केस में क्या होगा कि राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल्स जो होंगे एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकेंगे, ठीक है। तो अब जस्ट इमेजिन करो, अगर लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर इतना ज़्यादा है कंपेयर टू राइट वेंट्रिकल, ठीक है, तो फ्लो ऑफ ब्लड कहाँ होना चाहिए, लेफ्ट टू राइट होना चाहिए, है ना, क्योंकि लेफ्ट टू राइट फ्लो करेगा, क्योंकि लेफ्ट में प्रेशर इतना ज़्यादा है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, लेफ्ट टू राइट फ्लो करेगा ब्लड, है ना, जब वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तो इसलिए लेफ्ट वेंट्रिकल में कम ब्लड रहेगा, ठीक है, और राइट वेंट्रिकल में ज़्यादा ब्लड आ जाएगा, राइट वेंट्रिकल में बहुत ब्लड आ गया, अब ओवरलोड हो गया, क्योंकि लेफ्ट से भी राइट में आ रहा है, राइट का अपना ही सुपीरियर वेना के इन्फीरियर वेना के है, जहाँ एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आ जाता है। तो अब लेफ्ट वेंट्रिकल को से कंपैरिजन में राइट वेंट्रिकल पर ज़्यादा वॉल्यूम का रोड है, इसलिए राइट वेंट्रिकल में से ज़्यादा ब्लड जाने के लिए टाइम लगेगा, तो इसलिए पल्मोनिक वॉल उस केस में लेट क्लोज होगा कंपेयर टू द एओर्टिक वॉल। तो एओर्टिक वॉल इस बाजू और पल्मोनिक वॉल को टाइम लग गया, तो पल्मोनिक वॉल दूर चला, इसलिए फिर से इसमें क्या हो गया, वाइड सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगा, वाइड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगा, और इसमें वेरिएबल सुनाई देगा सेकेंड हार्ट साउंड। तो वेरिएबल का क्या मतलब है, वेरिएबल मीन्स इट डिफर्स विद द इंस्पिरेशन एंड एक्सपीरेशन। तो वैसे जैसे हमने टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हमने डिस्कस किया था ये चीज़ को कि इंस्पिरेशन के टाइम पे और एक्सपीरेशन के टाइम पे जो स्प्लिटिंग होती है वो डिफर करती है, क्योंकि इंस्पिरेशन के टाइम पे वॉल्यूम बढ़ जाता है, ठीक है, बढ़ जाता है, इसकी वजह से पल्मोनिक वॉल लेट क्लोज करता है। तो वेरिएबल का मतलब इंस्पिरेशन में वो और बढ़ जाएगा गैप, और एक्सपिरेशन में तो ऑलरेडी वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट है तो बढ़ा तो होगा ही, पर एट कंपेयर टू द इंस्पिरेशन पार्ट इट विल बी लेस। तो इस केस में क्या हो रहा है, वाइड वेरिएबल स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई दे रहा है, वेरिएबल इट वेरीज विद द इंस्पिरेशन एज वेल एज द इंस्पिरेशन, ठीक है। तो वीएसडी में भी क्या हो रहा है, वाइड वेरिएबल स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई दे रहा है। अब बात करते हैं एएसडी की। तो एएसडी मीन्स एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। तो एएसडी में क्या होगा कि एट्रिया दोनों जो राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम का जो बीच का गैप है उनमें डिफेक्ट होगा सेप्टा का, तो जिसकी वजह से एट्रिया में जो है गैप होगा, जिसके थ्रू दोनों एट्रिया एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करेगी। अब फिर से सेम थिंग हैपन्स, राइट एट्रियम का प्रेशर कम है कंपेयर टू द लेफ्ट एट्रियम, तो लेफ्ट एट्रियम से ब्लड जो है राइट एट्रियम में आ जाएगा ड्यूरिंग द कॉन्ट्रैक्शन, तो फिर से राइट एट्रियम का प्रेशर बढ़ गया, फिर से राइट वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ गया, मतलब बिकॉज ऑफ द लोड ऑन द राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल में ब्लड अब ज़्यादा हो गया, तो राइट वेंट्रिकल में ब्लड ज़्यादा हो गया, तो फिर से एग्जिट करते वक्त ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ ब्लड जा रहा है, तो फिर से क्या होगा, पल्मोनिक वॉल जो है लेट क्लोज होगा कंपेयर टू द एओर्टिक वॉल, इसलिए फिर से क्या होगा, एओर्टिक वॉल विद पल्मोनिक वॉल और दूर शिफ्ट हो गया, तो जिसकी वजह से 30 मिली सेकेंड से भी ज़्यादा हो गया इस केस में भी। तो इस केस में भी हमें वाइड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगा, बट इस केस में क्या होगा, इस केस में हमें वाइड फिक्स्ड स्प्लिट है सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगा। तो अब तक हमने वेरिएबल पढ़ा ना कि वेरिएबल इंस्पिरेशन के टाइम पे अलग, एक्सपिरेशन के टाइम पे अलग, पर इस केस में फिक्स्ड हो जाएगा। तो फिक्स्ड क्यों होगा इस केस में, तो बिकॉज ऑफ द एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। अब इमेजिन करो कि इंस्पिरेशन के टाइम पे जो है प्रेशर बढ़ गया, तो प्रेशर क्योंकि सक्शन प्रेशर क्रिएट होना है ना, तो प्रेशर बढ़ गया तो जो डिफेक्ट हुआ है वो क्लोज हो जाएगा, वो बेसिकली प्रेशर इतना है कि कोई डिफरेंस नहीं रहेगा ग्रेडियंट में, ठीक है, बिकॉज सेप्टा तो है, डिफेक्ट है सेप्टा में, ठीक है, लेकिन इधर का प्रेशर और इधर का प्रेशर इक्वलाइज हो जाएगा। क्यों, क्योंकि इंस्पिरेशन के टाइम पर नेगेटिव प्रेशर राइट साइड का बढ़ जाएगा, ठीक है, तो दोनों साइड अब इक्वल प्रेशर हो गया, तो देयर विल बी नो मूवमेंट ऑफ ब्लड, ठीक है। तो इंस्पिरेशन के टाइम पे कोई ब्लड आएगा नहीं लेफ्ट एट्रियम से राइट एट्रियम में, ठीक है, तो ब्लड
जो था वही है, पर ज़्यादा ब्लड तो आ ही रहा है बिकॉज ऑफ द इंस्पिरेशन पार्ट, तो पल्मोनिक वॉल लेट ही क्लोज हो गया तो वाइड तो आएगा ही। पर अब ड्यूरिंग एक्सपिरेशन क्या होगा ना कि राइट एट्रिया का प्रेशर कम हो जाएगा कंपेयर टू द लेफ्ट एट्रिया, तो ब्लड आएगा लेफ्ट एट्रिया से, तो ब्लड आया तो उस टाइम पे जो इंस्पिरेशन की वजह से एक्स्ट्रा ब्लड आ रहा था, इस टाइम पे वो बिकॉज ऑफ द एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट उतना ब्लड आ रहा है, जिसकी वजह से इस केस में अब पल्मोनिक वॉल लेट इसलिए क्लोज हो रहा है बिकॉज ऑफ द डिफेक्ट, ठीक है। तो इस केस में फिक्स्ड है इन द सेंस देर विल बी नो चेंज बिकॉज ऑफ द इंस्पिरेशन और द एक्सपिरेशन, बिकॉज एट द टाइम ऑफ इंस्पिरेशन देर इज नो प्रेशर ग्रेडियंट बिटवीन द टू, जिसकी वजह से देर इज नो मूवमेंट ऑफ ब्लड। तो समझ में आया, इस कारण की वजह से हमें इस केस में वाइड फिक्स्ड स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई दे रहा है, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं वाइड स्प्लिट्स हमें कहाँ सुनाई दे रहा है। तो हमें कहाँ सुनाई दे रहा है, एक तो हमें सुनाई दे रहा है मिट्रल रिगर्जिटेशन के टाइम पे, दूसरा हमें वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट के साथ टाइम पे सुनाई दे रहा है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि हमें फिक्स कहाँ सुनाई दे रहा है, तो वो हमें कहाँ सुनाई दे रहा है, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट की वजह से। अब इसके अलावा मैं दो और टॉपिक की बात करती हूँ, एक है लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक एंड वुल्फ पार्किंसन टाइप एंड टाइप बी सिंड्रोम, ठीक है। तो लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक का क्या मतलब है, जो बंडल ऑफ हिज है ना हमारा, तो बंडल ऑफ हिज यानी एस ए नोड, ए वी नोड और बंडल ऑफ हिज, तो बंडल ऑफ हिज जो है ना दो में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, एक लेफ्ट और एक राइट। तो नॉर्मल कंडक्शन में ना जब हमारा हार्ट का कंडक्शन सिस्टम है वो लेफ्ट को पहले एक्टिवेट करने की कोशिश करता है कंपेयर टू राइट, तो लेफ्ट साइड गेट्स एक्टिवेटेड फर्स्ट कंपेयर टू द राइट साइड। इसकी वजह से ही हमारा मिट्रल वॉल्व भी ट्राइकस्पिड वॉल्व के पहले बंद होता है, तो हमें M1 भी पहले सुनाई देगा कंपेयर टू T1, और दूसरा हमारा एओर्टिक वॉल्व तो क्लोज हो ही रहा है लेट कंपेयर जल्दी कंपेयर टू द पल्मोनिक वॉल्व, ठीक है। तो हमें दोनों चीज़ पहले सुनाई देगी कंपेयर टू द ट्राइकस्पिड एंड द पल्मोनिक वॉल्व क्लोजर, ठीक है। तो अब इस केस में क्या होगा ना कि इस केस में लेफ्ट बंडल ब्रांच अगर ब्लॉक हुआ, तो लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हुआ तो इस केस में क्या होगा कि राइट बंडल ब्रांच को पहले मिल जाएगा सिग्नल, लेफ्ट बंडल ब्रांच में सिग्नल जा नहीं पाएगा, लेफ्ट बंडल ब्रांच में जा ही नहीं पाएगा क्योंकि ब्रांच ब्लॉक हो चुका है, तो राइट वेंट्रिकल के थ्रू ही इंटरमायोसाइट कंडक्शन के थ्रू वो पहुंच जाएगा, ठीक है। पर इस केस में क्या होगा, राइट पहले एक्टिवेट होगा कंपेयर टू लेफ्ट, तो इस केस में क्या हो जाएगा, फिर से नैरोइंग हो जाएगा क्योंकि एओर्टिक वॉल्व फिर लेट क्लोज होगा कंपेयर टू द पल्मोनिक वॉल्व, ठीक है। तो इस केस में फिर गैप कम हो जाएगा दोनों के बीच में क्योंकि एओर्टिक वॉल्व भी अब लेट क्लोज होगा, ठीक है। अब राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक की बात करते हैं तो अब अपोजिट होगा, राइट बंडल साइड ब्लॉक हो गया है, राइट साइड ब्लॉक हो गया है, तो लेफ्ट साइड जल्दी काम करेगा क्योंकि उधर तो हो ही रहा है नॉर्मल, तो इधर क्या हो रहा है, राइट और लेट हो रहा है, तो इस केस में वाइड हो गया, ठीक है। तो वाइड किस में याद रखना है, राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट नैरो किस में याद रखना है, सेकेंड हार्ट साउंड का स्प्लिट इन द लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। अब हम वुल्फ पार्किंसन टाइप एंड टाइप बी की बात करते हैं। तो अगर वुल्फ पार्किंसन टाइप ए हुआ तो हमने वुल्फ पार्किंसन ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, तो वुल्फ पार्किंसन में एक्स्ट्रा बंडल ऑफ केंट होता है जिसके थ्रू जो है कंडक्शन सीधा ऐसे नोड से एवी नोड वगैरह वो स्किप कर देता है, ऐसे नोड से सीधा वेंट्रिकल जाता है। तो अगर टाइप ए होगा ना तो वो बंडल ऑफ केंट जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल के साइड जाएगा पहले, तो इसलिए लेफ्ट वेंट्रिकल पहले एक्टिवेट होगा, फिर इंटरमायोसाइट कंडक्शन करके वो राइट वेंट्रिकल को एक्टिवेट करेगा। तो इफ़ वी सी दिस नाइसली एंड प्रॉपरली, व्हाट वी सी हियर इज दैट अगर टाइप वे वुल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम होगा तो लेफ्ट साइड पहले एक्टिवेट होगा कंपेयर टू द राइट साइड, जिसकी वजह से फिर से क्या होगा, पल्मोनिक वॉल्व लेट क्लोज होगा और एओर्टिक वॉल्व जल्दी क्लोज हो जाएगा। तो इसमें केस में भी हमें वाइड सेकेंड हार्ट साउंड स्प्लिटिंग सुनाई देगा। बट अगर टाइप बी वुल्फ पार्किंसन है वाइट सिंड्रोम है जिसमें मतलब राइट साइड बंडल ऑफ केंट जा रहा है, तो राइट साइड पहले एक्टिवेट होगा कंपेयर टू लेफ्ट साइड, तो ये लेफ्ट बंडल ब्रांच की ब्लॉक की तरह काम करेगा और लेफ्ट साइड लेट क्लोज होगा कंपेयर टू द राइट साइड, जिसकी वजह से फिर से इसमें क्या होगा, नैरो स्प्लिट सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगा, ठीक है। तो ये बस आज के लिए इतना ही, थैंक यू।